नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हिंदुस्तान हेल्थ में। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप देख पाएँ। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। कोरेक्स डीएक्स फाइजर लिमिटेड द्वारा बनाया गया है, जो कि वर्ल्ड की नंबर 1 फार्मास्यूटिकल कंपनी है। अगर इसकी MRP की बात की जाए तो 58 रुपये 48 पैसे है। अगर इसकी एक्सपायरी की बात की जाए तो 24 मंथ तक यह स्टेबल रह सकता है। इसके अंदर जो फॉल्ट दिया गया है वो है डेक्स्ट्रोमेथोसोन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनारएमिन मेलिट। इस सिरप का उपयोग खांसी, जुकाम और गले में खराश आदि में किया जाता है। अगर इसके कंटेंट्स की बात की जाए तो डेक्स्ट्रोमेथोसोन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और क्लोरफेनारएमिन मेलिट 4 mg दिया गया है। कोरेक्स डीएक्स सिरप अल्कोहल और कोडिन फ्री होता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ और हमारी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।